नक्काश और नक्श कातिब व खत बानी व बिना बूद व नबूद ज़ात व सिफत हस्ती व फना जिन्न व मलक जमीन व फलक गर्द व कीमिया दुनिया व दीन हुदूस व क़दम बंदो व खुदा सब शाहिदे कमाल शहे मशरिक़ैन है जब तक खुदा का मुल्क है मालिक हुसैन। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني العربي الهاشمي سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الكريم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون اور پھر چند آیتوں کے بعد أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون درود پڑھ لیجئے محمد وآل محمد۔ تو صفات مومن کے حوالے سے گفتگو چل رہی تھی اور میں نے کل شب کی مجلس میں عرض کیا تھا کہ انشاءاللہ یہ اربعین کے دن کی جو مجلس ہے اس میں سرکار قائم آل محمد امام زمانہ جل تعالیٰ فرجہ الشریف کے سلسلے میں چند معروضات پیش کروں۔ قرآن کی جس آیت کی تلاوت کی سعادت حاصل میں نے کی، اس میں ارشاد قدرت ہے اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون۔ یہ مومن جن کی یہ صفات اوپر بیان کی گئیں کہ نماز میں خشوع خشوع رکھتے ہیں، لغویت سے بچتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، امانتوں کا خیال کرتے ہیں، عہد و پیمان کی پابندی کرتے ہیں اور نماز کی حفاظت کرتے ہیں، اسے اول وقت ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور پوری سعی کرتے ہیں کہ یہ نماز ضائع نہ ہونے پائے۔ ان لوگوں کے لیے ارشاد ہوتا ہے کہ اولئک هم الوارثون، یہ وارث ہیں کس کے؟ یرثون الفردوس، یہ جنت الفردوس کے وارث بنیں گے، هم فیها خالدون، اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اس لفظ وراثت سے ایک بات واضح ہوئی کہ وراثت چونکہ مالک کے حکم سے انسان کو ملتی ہے تو یہ جنت بھی اللہ کے حکم سے ان لوگوں کو ملے گی جن کا ان صفات میں تذکرہ، خوش قسمت ہے وہ انسان جو ان صفات پر عمل پیرا ہو، خدا کے بارگاہ میں بھی سرخرو ہو، رسول اکرم کی بارگاہ میں بھی سرخرو ہو، ام طاہرین کی بارگاہ میں بھی سرخرو ہو، تاکہ جو روز محشر جو سرکار دو عالم پر اہل بیت طاہرین شفاعت کرنے والے ہیں یہ بندے مومن اس سے شفاعت کا حقدار بن سکے۔ اور یہ بات گزر چکی ہے کہ جو شخص بھی نماز کو معمولی سمجھے گا اسے شفاعت کرنے والوں کی شفاعت نصیب نہیں ہوگی۔ قرآن نے بھی کہا کہ ان لوگوں کو شفاعت نصیب نہیں ہوگی، اور چھٹے امام حضرت جعفر صادق علیہ السلام نے بھی اپنی شہادت سے پہلے تمام خاندان کے جوانوں خدمتگاروں کو جمع کیا اور کہا، فرمایا کہ یاد رکھو ان شفاعتنا لا تنال مستخفا بالصلاۃ، ہماری شفاعت کسی ایسے شخص کو نصیب نہیں ہوگی جو نماز کو ہلکا سمجھتا ہے، معمولی سمجھتا ہے کہ بھئی پڑھی نہ پڑھی کیا ہو۔ تو میں نے عرض کیا تھا کہ آج کی مجلس سرکار امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے سلسلے میں چند معروضات آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں، چونکہ وہی ہمارے حاکم اعلیٰ ہیں، وہی سرپرست اعلیٰ ہیں، انہی کے فرامین کو ہم کسی صورت میں رد نہیں کر سکتے۔ دنیا کے حکمرانوں کے فرامین وقتی ہوتے ہیں، ملکی قوانین کے لحاظ سے ہوتے ہیں، لیکن یہ وہ مصدر شریعت ہے اللہ کے قوانین میں جو اٹل ہیں پوری انسانیت کے لیے، اس میں کوئی تفریق نہیں ہے، اولین آخرین سب کے لیے ایک قانون۔
तो इमाम ज़माना जल्ला ताला फ़रज शरीफ 255 हिजरी में विलादत बासादत हुई, 260 से लेके 329 हिजरी तक ग़ैबत सुग़रा रही, और 300 हिजरी से अब तक ग़ैबत कुबरा है। और इंशाअल्लाह जब हुक्म खुदा होगा तो ज़ाहिर होंगे, ताकि दुनिया से जुल्म को मिटाएं, अदल के परचम को बुलंद करें। तारीख़ी एतबार से 14वीं शाबान 255 हिजरी जो बारात का दिन था, इमाम हसन अस्करी सलाम की फूफी जनाब हकीमा खातून आई हुई थी इमाम के घर, उनका घर भी पड़ोस में था, भतीजे घर आई हुई थी। मगरिब के बाद जाने लगी, चूँकि रोज़े से थी तो सोचा कि मैं अपने घर जाके इफ्तार करूँगी। तो मगरिब के बाद जाने लगी तो इमाम ने कहा, नहीं फूफी जान, आप आज यहीं ठहरिए। पूछा, कोई ख़ास बात है? फरमाया, हाँ, आज के लिए रात हुज्जत खुदा की आमद की शब है। ताज्जुब से उन्होंने पूछा, भाई किसके यहाँ विलादत होने वाली? फरमाया, नरजिस खातून के यहाँ। कहने लगी, इसमें नरजिस के यहाँ तो मुझे आसार नज़र नहीं आ रहे। इमाम ने फरमाया कि अल्लाह ने इन आसार को मख्फी रखा है। गोया जिस तरीके से फिरौन के जुल्म की बिना पर जनाब मूसा की आमद के आसार आखिर वक्त तक मख्फी थे, उसी तरह ज़माने के फिरौनियों के जुल्म की बिना पर इमाम असर की आमद के आसार भी आखिर वक्त तक मख्फी थे। चुनांचे जनाब हकीमा खातून ठहर गईं, इफ्तार किया, नमाज पढ़ी, इफ्तार किया, खाना खाया, दोनों सो गई। जनाब नरजिस खातून भी सो गई और हकीमा खातून भी सो गई, एक ही कमरे में बराबर बराबर पलंग बिछा हुआ, दोनों सो रही। तहज्जुद के बाद दोनों उठी, जनाब हकीमा खातून भी उठी, जनाब नरजिस खातून भी उठी। से अंदाज़ा होता है कि आले मोहम्मद के यहाँ नमाज तहज्जुद की कितनी अहमियत है, कि वो खातून जिसके यहाँ भी बच्चे की आमद बिल्कुल करीब है, चंद साआतें बाकी हैं, लेकिन नमाज तहज्जुद के लिए उठी। पूरे इत्मीनान के साथ नमाज तहज्जुद दोनों ने पढ़ी, और अभी चूँकि सुबह की अजान में वक्त कुछ बाकी था, इससे दोनों लेट गई। लेटी थी कि जनाब हकीमा खातून के दिल में ख्याल आया कि मेरे भतीजे ने कहा था कि आज की शब हुज्जत तो खुदा की आमद है, तो शब तो गुजरने वाली है, अभी तक तो तशरीफ नहीं। इधर ये ख्याल आया था, उधर दूसरे कमरे से इमाम ने आवाज़ दी, फूफी जान शक मत कीजिए, वक्त नज़दीक है। इस फिक्र से अंदाज़ा किया जा सकता है कि हमारे दिलों में जो ख्याल हों उनको भी इमाम वक्त उनको उनसे भी बाखबर होते। इसलिए उन्होंने कहा कि नहीं फूफी जान, शक नहीं कीजिए। जनाब हकीमा खातून कहती, जैसे ही मैंने जुमला सुना, मैं नरजिस खातून के बिस्तर के करीब गई, उनसे पूछा, नरजिस कुछ महसूस कर रही हो? कहने, हाँ कुछ महसूस कर रही हूँ। कहती, मैंने उनके बाजू पकड़ के दुआएं पढ़ना शुरू की। जैसे जैसे दुआ पढ़ रही थी, वैसे वैसे कमरे में रोशनी फैल रही थी, यहाँ तक के कमरे में इतनी ज़्यादा रोशनी फैली कि मेरी आँखें खीरा करने लगी। जब मुकम्मल तौर पर कमरा रोशन हो गया, इतनी कि आँखों से कुछ नज़र नहीं आ रहा था, इतनी रोशनी थी, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने अपने कमरे से आवाज़ दी, फूफी जान मुबारक हो, वो मौलूद दुनिया में आ चुका है। अब जो मैंने आगे बढ़ के देखा तो नरजिस खातून के बराबर में एक चाँद का टुकड़ा पड़ा, एक इंतहाई खूबसूरत बच्चा उनके पहलू में। बच्चे को लेकर मैंने इमाम की खिदमत में पेश किया, बच्चे के दोनों शानों पर कुरान की आयत लिखी हुई थी, जा अल हक वज़हक अल बातिल इन अल बातिल कान ज़हूका। जिस तरह सरकार दो आलम के दोनों शानों पर मोहर नबूवत है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसी तरह इमाम असर के दोनों शानों पर मोहर इनकलाब है कि जा अल हक वज़हक अल बातिल इन अल बातिल कान ज़हूका। हक आ गया, बातिल को मिट कर रहना है, इसलिए कि बातिल मिट जाने वाली चीज़ ही है। इंशाअल्लाह जैसा कि सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत दी है कि मेरा आखिरी नुमाइंदा बाकी रहेगा दुनिया में,
अल्लाह उसको पर्दे गैब में रखेगा, यहाँ तक कि जब सारी दुनिया जुल्म से भर जाएगी तो अल्लाह उसे जाहिर करेगा। यम लउल अर्ज़ क़िस्तन बअदला, वो ज़मीन को अदल इंसाफ से भर देगा जैसे वह इससे पहले जुल्म जोर से भरी हुई होगी। यह रवायत बहुत सी जगहों पर है, ग़ायतुल मराम में तफसील से मौजूद है कि जब कुरान की आयत नाज़िल हुई, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, इताअत करो अल्लाह की, इताअत करो रसूल के और साहिबान अपने और साहिबान अम्र की। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी कहते हैं मैंने पैगंबर से पूछा, अरफनल्लाह फअबदनाहु, मैंने अल्लाह को पहचाना उसकी इबादत की, आपको बहसियत रसूल पहचाना आपकी इताअत की। फन फमन हुम उलुल अम्र लदीना फरज अल्लाह अलैना ताअतहुम, वो कौन उलुल अम्र हैं जिनकी इताअत को अल्लाह ने हम पर फर्ज करा दिया। पैगंबर ने क्या फरमाया, हुम औलियाई बौसियाई, वो मेरे औलिया होंगे मेरे वसी होंगे, अव्वलहुम अली सुम्मल हसन सुम्मल हुसैन सुम्मा अली इब्न हुसैन सुम्मा मोहम्मद इब्न अली, उनमें सबसे पहले अली हैं, फिर हसन है, फिर हुसैन है, फिर अली इब्न हुसैन ज़ैनुल आबिदीन है, फिर मोहम्मद है। यहाँ पहुँच कर फरमाया, ए जाबिर तुम मेरे ये पाँचवें जानशीन से मुलाकात करोगे और जब मुलाकात करना तो इनको मेरा सलाम कह देना। तो हम उन्हीं हस्तियों को अलैहि सलाम कहते हैं जिनको खुद पैगंबर ने सलाम भेजा था। फिर फरमाया, सुम्मा जाफर इब्न मोहम्मद सुम्मा मूसा इब्न जाफर सुम्मा अली इब्न मूसा सुम्मा मोहम्मद इब्न अली सुम्मा अली इब्न मोहम्मद सुम्मा हसन इब्न अली सुम्मा मन इस्मुहु इस्मी व कुन्नियतुहु कुन्नियती यमलउल अर्ज़ क़िस्तन व अदला कमा मलअ ज़ुल्मन व जौरा, सारे नाम बताए और उसके बाद आखिर में कहा कि आखिरी नुमाइंदा वो है जिसका नाम मेरे नाम के मुताबिक होगा, उसकी कुन्नियत भी मेरी कुन्नियत के मुताबिक अबुल कासिम होगी। जब ये दुनिया हर तरफ से जुल्म से भरी होगी वो जाहिर होगा ताकि दुनिया को जुल्म व जौर से आज़ाद करे, अदल व इंसाफ के परचम को बुलंद करे। तमाम असद तशरीफ लाए, सन 255 हिजरी 15वीं शाबानुल मुअज़्ज़म की शब, जो शब बरात है, शब बरात है, पहले से ही पैगंबर इस्लाम इस शब में इबादतें करते थे। इमाम असर की आमद की बिना पर इसकी फजीलत दोहरी हो गई, एक पैगंबर की इबादतों की बिना पर और एक इमाम असर की आमद की बिना पर। 255 हिजरी में तशरीफ लाए, जब 5 साल का सिन था तो इनके पदर बुजुर्गवार इमाम हसन अलैहिस्सलाम अब्बासी हुकुमरा के दिए हुए जहर से शहीद कर दिए गए। इमाम हसन ने अपने बाप की नमाज़ पढ़ी उसके बाद फिर घर में रहते थे, लेकिन मुलाकात सिर्फ ख़ास ख़ास लोगों से करते थे क्योंकि ज़माना बहुत पुराशा हो चुका था, इससे हर एक से मुलाकात नहीं करते थे। इमाम के कुछ ख़ास ख़ास नुमाइंदे थे जो इमाम की खिदमत में हाजिर होते थे, लोगों के सवालात पहुँचाते थे, इमाम से जवाब लेके उन तक पहुँचाते थे, अमानतें भी जो लोगों की होती थी इमाम तक पहुँचाते थे, इमाम की तरफ से जो हुक्म होता था बेवाओं मिस्किनों यतीमों के लिए उनको भी यही लोग अंजाम देते थे। ये 4 अफराद हैं जिनको नवाब अरबा कहा जाता है, यानी 4 खसूसी नियाबत रखने वाले इमाम नासिर के, जिन्होंने सन 260 हिजरी से लेके और सन 329 हिजरी तक इस नियाबत के फरीजे को अंजाम दिया है। उस्मान बिन सईद पहले नायब हैं, फिर मोहम्मद बिन उस्मान दूसरे नायब हैं, फिर हुसैन बिन रौह तीसरे नायब हैं, फिर अली बिन मोहम्मद समरी ये चौथे नायब हैं। हुसैन बिन रौह का एक ख़ास मर्तबा है, इसीलिए जब आप 15वीं शाबान को नीमे शाबान अरीज़ा भेजते हैं तो उसमें हुसैन बिन रौह का नाम लिखा जाता है क्योंकि इनके ख़ास अजमत हैं। तो आखिरी नुमाइंदे हैं अली बिन मोहम्मद समरी। अली बिन मोहम्मद समरी के पास 4 शव्वाल सन 3 हिजरी को इमाम की तरफ से एक पैगाम आया, ए मोहम्मद इब्न अली समरी, अली बिन मोहम्मद समरी अपने मामलात को समेट लो, गोया जो कुछ तुम्हें करना है सब कर लो, अमानतें अदा कर दो, तैयार हो जाओ, 6 दिन के बाद तुम्हारी मौत वाकई होने वाली। इससे अंदाज़ा होता है कि इमाम हमारी हयात को भी जानते हैं, हमारी मौत को भी जानते हैं। 6 दिन बाद तुम्हारी मौत होने वाली है, इस दौरान सब कुछ तैयारी कर लो। तो इन्होंने इमाम के पास एक
ख़त भेजा कि मौला फिर मैं तो जा रहा हूँ, क्या किसी को ये ज़िम्मेदारी आप सुपुर्द करेंगे? कहा कि नहीं। अब ग़ैबत कुबरा शुरू हो रही है, अब न ये मुलाकात हो सकेगी न कोई मुरासलात हो सकेगी। तो फिर इन्होंने पूछा कि फिर ऐसे दौर में कि जब न कोई आपके तक पहुँच सकता है, ना आपसे मुलाकात कर सकता है, ना ख़त किताबत हो सकती है, जो मसाइल पेश आए उनके लिए क्या करना होगा? फरमाया अम्मल हवादिसुल वाक़िआ फरजउ फीहा इला रवात अहादीसना फइन्नहुम हुज्जति वाना हुज्जतुल्लाह। देखो जो वाक़ियात पेश आएंगे, मसाइल पेश आएंगे, उनमें उनके सिलसिले में ज़माने के उन उलमा की तरफ रुजू करना जो हमारे इल्म की नशरशात करने वाले। फइन्नहुम हुज्जति वाना हुज्जतुल्लाह, वो मेरे नायब हैं, मैं अल्लाह का नायब हूँ। इस फ़िक्रे में जो दो बातें हैं, फरजउ रुजू करना, इस रुजू करने की बना पर ज़माने का जो मुज्तहिद होता है उसको मरजा कहा जाता है, और ये जो फरमाया कि इन्नहुम हुज्जति वाना हुज्जतुल्लाह, मैं अल्लाह का नायब हूँ, ये मेरे नायब हैं, इस मुनासबत से जो ज़माने का सबसे बड़ा मुज्तहिद होता है हम उसको नायब इमाम कहते हैं। लिहाजा मरजा का वक्त भी बंदों का ईजाद करदा नहीं है, और नायब इमाम का लफ्ज़ भी बंदों का ईजाद करदा नहीं है, बल्कि इमाम की तौकीए मुबारक से ये दोनों लफ्ज़ निकले हैं। हम लोग इसी दौर में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, 329 हिजरी से आज हम 1442 हिजरी में हैं। इंशाल्लाह आज से 13 बरस बाद जो लोग जिंदा होंगे वो इमाम का 1200 साल जश्न भी इंशाल्लाह मनाएंगे। दुरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो उस वक्त से ये पर्दे गैब चल रहा है, यानी तकरीबन 1200 बरस पूरे हो जाएंगे आज से 13 बरस बाद, और अल्लाह जिसे चाहे जितना चाहे जिंदा रखे। जनाब नूह को उसने 2500 बरस जिंदा रखा, चूँकि उसकी कुदरत है जिसको चाहे जिंदा रखे। कुरान में आयत मौजूद है कि अल्लाह किसी को चाहे तो क़यामत तक जिंदा रख सकता है। जनाब यूनुस के लिए सूरह अंबिया में इरशाद हुआ, लौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन लदबा फिस सफी बतनहु इला यौमिन युबअसून। जनाब यूनुस जो मछली के पेट में चले गए थे किसी तर्की औला की बिना पर, कुरान का इरशाद है अगर वो ख़ास तस्बीह करने वालों में न होते लदबा सफी बतनहु इला यौमिन युबअसून, वो मछली के पेट ही में पड़े रहते क़यामत के दिन तक। इस आयत से वाज़े होता है कि अल्लाह चाहे तो मछली के पेट में भी किसी इंसान को क़यामत तक ज़िंदा रह सकता है। तो अगर उसने ये ऐलान कर दिया कि यूनुस मछली के पेट में क़यामत तक ज़िंदा रह सकते थे, तो अगर पर्दे गैब में उसने आखिरी हुज्जत को ज़िंदा रखा है तो इसमें ताज्जुब की गुंजाइश क्या है? फिर इस अहद गैबत में इमाम असर ने मुख्तलिफ मौके पर लोगों की वाज़ह तौर पर मदद की है, वाज़ह तौर पर मदद की है। मसलन नजफ में आज से 150-200 बरस पहले एक बहुत मौजूद आलिमीन थे, इन थे बहुत मुक़दस आलिमीन बहरुल उलूम, उनके बारे में एक और आलिम जिनका नाम अमीर मकाम है वो कहते हैं ये वो ज़माना है कि जब अमीर मोमिन के सहन में ऊपर हर तरफ कमरे बने थे जिसमें तुलाब रहते थे। अमीर मकाम कहते हैं कि रात का काफ़ी हिस्सा गुजर चुका था, आधी रात थी, मैं अपने हुजरे से आया सहन में ऐसी टहलने के लिए, मुताला करते करते थक गए होंगे, आया थोड़ी देर टहलने के लिए, तो मैंने देखा कि हरम में एक शख्स दाखिल हुआ चादर ओढ़े हुए या कम्बल ओढ़े हुए, और सीधे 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 वो चलते चलते हरम मुक़द्दस के अंदर की तरफ चला गया। दरवाज़ा बंद था, दरवाज़ा उसके लिए खुद बखुद खुल गया। मैंने कहा हैं ये कौन शख्स है? वो आने वाला हरम के अंदर गया, ज़री मुक़द्दस के पास मौला को सलाम किया, जवाब सलाम मिला, कोई बात की जिसको मैंने नहीं सुना क्योंकि मैं फासले पर था, और वहाँ से वो शख्स बाहर निकला और अब चला कुफे की तरफ। मैंने कहा भाई देखूँ ये कौन शख्स है और यहाँ से वहाँ कुफे क्यों जा रहा? तो मैं उनसे थोड़ा फासला रख के उनका ताकुब करता रहा, यहाँ तक वो मस्जिद कुफा पहुँच गए। मस्जिद कुफे में जो मौलाए कायनात का मकाम ज़रबत है वहाँ गए, मैं थोड़े फासले पर खड़ा हो गया कि देखूँ यहाँ क्या हो रहा है।
बड़ी देर तक वहाँ बातें करते रहे। जब बातें उनकी मुकम्मल हो गई, वहाँ से वापसी का सफ़र शुरू हुआ। अब फिर मैं उनके पीछे पीछे चलने लगा। अब वो कुफे से नजफ़ की तरफ वापस आ रहे थे। यहाँ तक के अब ज़ाहिर है कि मौला के हरम से कुफे तक का फासला 10 किलोमीटर है, 7 मील, 7 मील जाना 7 मील आना। तो मैं उनके पीछे पीछे चल रहा हूँ, यहाँ तक कि सुबह नमोदार हो गए। सुबह नमोदार हुई तो मैंने अपना फासला बढ़ा लिया ताकि उनको खबर ना हो कि कोई उनका ताकुब कर रहा। मगर कुदरती तौर पर मुझे छींक आ गई। छींक जो आई तो उन्होंने पलट कर देखा तो मुझे देखा, कहने हाँ तुम क्या कर रहे हो यहाँ पर। मैंने कहा जब से आप हरम में गए हैं फिर वहाँ से कूफा गए मैं आपका ताकुब कर रहा हूँ, और अब मेरी मुझे छींक आ गई तो आपने मुझे देख लिया। आप ये बताइए आप वहाँ क्या करने गए थे, फिर कूफा करने क्या करने गए। तो उन्होंने कहा कि तुम्हें कसम है जब तक मैं जिंदा रहूँ ये बात किसी से बताना नहीं। जनाब आके बहरुलूम थे, बताने नहीं बात। कहा ठीक है मैं वादा करता हूँ जब तक आप जिंदा, मैं किसी से बयान नहीं करूँगा। आके बहरुलूम कहते हैं कि मैं एक बहुत बड़े मसले में गिरफ्तार था। आके बहरुलूम उस जमाने के मर्जा थे, कोई बड़ा उनसे नहीं था। मसले में गिरफ्तार था, कोई मुझसे बड़ा था नहीं जिससे मैं जाकर पूछ सकता, मसला दरियाफ्त कर सकता। तो मैं हरम अमीरुल मोमिनीन में गया कि मौला इस मसले का हल क्या है। मौला ने कहा कि तुम्हारा इमाम इस वक्त मस्जिद कूफा में है, जाओ उसे दरियाफ्त करो। चुनांचे मैं सीधे मस्जिद कूफा गया और वह सारा मसला इमाम की खिदमत पेश किया, इमाम के जवाब हासिल किए, अब वापस जा रहा हूँ। ये तो एक शख्सी मसला था, एक कौमी मसला भी आता है। बहरीन जो इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह शान हैदर करार का ऐसा मुल्क में जिसमें 80-85% तो अल्हम्दुलिल्लाह शिया हैं, वहाँ एक ज़माने में एक बहुत ही मुतासिब हाकिम मुसल्लत था, और उस हाकिम का एक वज़ीर उससे ज़्यादा मुतासिब था जिसे शियों से ख़ास अदावत थी। उसने एक साजिश की, उसके घर में अनार का दरख्त था, एक साजिश की। उस साजिश के तहत अनार पर चारों खुलफा के नाम सब्त हो गए। अनार के एक तरफ लिखा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह और दूसरी तरफ फला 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 अलीयुन खुलफाउल्लाह। ये सब उसने किया। अनार जब बड़ा हो गया तो उसने लाकर हाकिम के पास पेश किया कि देखिए अल्लाह की तरफ से लिख के आया है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह फला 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 अली खुलफाउल्लाह, और देख लीजिए किसी ने चाकू से नहीं बनाया है, किसी ने कलम से नहीं लिखा है, कुदरती तौर पर है, बिल्कुल उभरा हुआ है, नज़र आ रहा है कि अल्लाह ने लिख के भेजा है। हाकिम ने बड़ी देर तक देखा, हर तरफ से जायज़ा लिया कि हाँ उसमें कोई बनावट नहीं थी, बिल्कुल असली तौर पर नाम लिखे हुए थे। एक तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा है और उसको पलटें तो चारों खुलफा के नाम लिखे हुए। उससे कहा ये बात तो बिल्कुल सही नज़र आ रही है, कोई इसमें शक नहीं है। उसने शियों के मुमताज़ लोगों को बताया और कहा जनाब ये अनार देख लीजिए, ये कुदरती है या नहीं। हाँ कुदरती है, देखिए इसमें कोई खुदाई तो नहीं हुई है, किसी ने कलम से तो कुछ नहीं किया। नहीं बिल्कुल नहीं। क्या लिखा है? यही लिखा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह फला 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 खुलफाउल्लाह। हाकिम ना फिर आप लोग क्यों नहीं मानती ये बात, जब अल्लाह ने लिख के भेज दिया कि पैगंबर के बाद फला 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 और फिर अली जानशीन है, तो फिर आप बिल्कुल क्यों नहीं मानते। या तो आप यही बात तस्लीम करें जो इस फल में नुमाया है और सब के सब सुनी हो जाए, या मुल्क छोड़ दें, या काफिर जिम्मी के हैसियत से रहें। उस वक्त ने कहा कि अच्छा आप हमें 3 दिन की मोहलत दीजिए, हम इसका जवाब लाएंगे। वक्त के हर शख्स ने देखा कि फल तो असली है और नाम भी उस पर जो खुदा हुआ है वो किसी इंसान का हाथों से बनाया हुआ नहीं,
मगर मसला क्या है, ये कैसे हुआ है, क्या है, क्या जवाब दिया जाए। अमायदीन ने तय किया कि शहर के मुकद्दस आलिम को भेजा जाए। जब कोई बड़ी मुश्किल आती है हम लोग इमाम असर से तवस्सुल करते, उन्हीं से फरियाद करते हैं, वहीं से मदद आती है। तो मुकद्दस आलिम को भेजा जाए, सहरा में बैठें रात को तारीकी में और फरियाद करें, इमाम ज़माने को पुकारें, उनसे मसला पेश करें। एक आलिम का इंतखाब किया गया, वो गए, रात भर बैठे, हर किस्म की दुआएं पढ़ीं, मुनाजात की, रोए, गिड़गिड़ाए, जो कुछ कर सकते थे किया, कुछ नतीजा नहीं निकला, वापस आ गए। लोगों में इस्तराब बढ़ा कि अब क्या करें। एक और मुकद्दस आलिम को तलाश किया कि वो बहुत नुमायां शख्सियत के मालिक थे, उनसे कहा, जनाब आप ज़हमत कीजिए, रात को वहाँ जाइए, सहरा में बैठिए और इमाम ज़माने को पुकारिए। वो भी गए, कुछ नहीं हुआ। आखिर में एक बुज़ुर्ग को, जो थे तो इंतहाई मुत्तकी परहेजगार, लेकिन इंतहाई बुज़ुर्ग थे इसलिए उनको लोग ज़हमत नहीं देना चाहते थे, मगर आखिर में उनसे कहा, जनाब कौम सख्त इस्तराब में है, दो दिन गुजर चुके हैं, कोई जवाब नहीं मिल रहा है, हम लोग क्या करें, यही बात कबूल करें, काफिर ज़िम्मी हो जाए, मुल्क छोड़ दें, इतनी बातें नहीं हो सकती, लिहाजा आप जाइए। इनका नाम है शेख ईसा, इनकी कब्र आज भी बहरीन में मौजूद है, जो लोग जाते हैं बहरीन वो उनकी ज़ियारत भी करते हैं। तो ये शेख ईसा गए, रात को किसी तारीख मकाम पर, उसी सहरा में तारीख मकाम पर बैठ गए। इंतहाई मुकद्दस इंसान थे, इबादतें कर रहे हैं, दुआएं पढ़ रहे हैं, मुनाजात कर रहे हैं, यहाँ तक कि आधी रात गुजर गई, अंधेरा है, कोई लाइट वाइट तो थी नहीं, सहरा में अंधेरे में बैठे हुए। इन्होंने महसूस किया कि यहां मैं बैठा हूं, उसके मेरे पुश्त पर कोई शख्स आ गया। उसने मुखातिब किया, ईसा यहां क्या कर रहे हो? मैंने कहा, अगर आप वही हैं जिसको मैं पुकार रहा हूं तो आपको मसला खुद मालूम होगा, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, और अगर आप वो नहीं हैं तो फिर मैं आपको क्यों बताऊं। जवाब मिला कि हाँ, तुम लोग अनार के मसले में परेशान हो। मैंने कहा, जी मसले ने हमें बहुत परेशान किया है, और ये तीसरा दिन है, आखिरी दिन आने वाला है, हमें जवाब पेश करना। जवाब मिला इमाम मसर की तरफ से, देखो इस हाकिम के वजीर ने एक जालसाजी की है, उसने सांचे बनवाए, साँचे बनवा के उनमें नाम खुदवाए, लोहे या तांबे के सांपे छाते बनवाए, उनमें ये नाम खुदवाए, एक तरफ खुदवाए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, और साँचे की दूसरी तरफ ये चारों नाम उसने खुदवाए, इनको खुदवाया, और जब अनार छोटा था तो साँचे को उस पर रख कर रस्सी से बांध दिया। जब अनार बढ़ा तो ये हरूफ खुद ब खुद उभर के उसके ऊपर आ गए। जब हरूफ उभर के आ गए, उसने हाकिम के पास पेश कर दिया कि देखिए ये कुदरती तौर पर लिखा हुआ आ गया। देखो, हाकिम के पास जाकर कहो कि हम इसका जवाब लाए हैं, मगर हम इसका जवाब वजीर के घर में देंगे। और इमाम ने यह भी ताकीद की, देखो वजीर को घर में अकेले मत जाने देना, कहना हम इसके साथ जाएंगे। चुनांचे हाकिम ने वजीर को बुलाया, शेख ईसा, वजीर और हाकिम साथ साथ गए। इमाम ने कहा था, देखो उसके घर में ऊपर एक कमरा है, उस कमरे में एक संदूकची है, वजीर से कहना है संदूकची को खोलो, जब वो खोलेगा तो उसमें से सांचा निकलेगा, उस सांचे में ये हरूफ तुम्हें नजर आ जाएंगे, हाकिम के सामने पेश कर देना कि देखिए ये हमारे खिलाफ जालसाजी की गई है, ये सांचा बनवाया गया है बाजार से, इसमें हरूफ खुदवाए गए हैं, इस सांचे को जब अनार छोटा था तो दोनों तरफ से रख के बांध दिया गया है, जब अनार बड़ा हुआ तो खुद ब खुद ये हरूफ उभर के आ गए। और इमाम ने फरमाया कि एक अलामत तुम्हें और बताता हूँ कि वजीर से कहना कि ज़रा इस अनार को तोड़े तो तुम देखोगे
कि जब वो अनार तोड़ेगा तो उसमें से दाने नहीं निकलेंगे बल्कि खाक उड़कर वजीर के चेहरे पर चलेंगे। चुनांचे जनाबे ईसा शेख ईसा हाकिम के साथ वजीर के साथ उसके घर में पहुंचे, उस कमरे में गए, संदूकची खुलवाई गई, सांचा निकलवाया गया तो सांचा वैसे ही निकला जैसा कि इमाम ने उनको बताया था। उस सांचे में उसी तरह सुरूफ लिखे हुए थे और उसको जब बड़ा जब अनार के ऊपर बांध दिया गया था तो जब बड़ा हुआ अनार तो खुद ब खुद ही हुरूफ आ गए। और फिर इस शेख से ने कहा कि वजीर साहब ज़रा इस अनार को खोलिए तोड़िए। जब उसने अनार को तोड़ा तो उसमें से खाक निकली जो वजीर के चेहरे पर चली। जब ये पूरा मंजर हाकिम ने देखा तो कहने का आप ये बातें आपको बताई किस, ये तो संदूकची के अंदर रखा हुआ था और बिल्कुल पैक था और मुकफ्फल था और इस कमरे में रखा हुआ था, हजरत किसी की पहुंच नहीं थी, ये आपको सारी बातें पूरी तफसील किसने बताई? तो शेख इस्ता ने कहा जब हम लोग किसी बहुत बड़ी मुश्किल में गिरफ्तार होते हैं तो अपने ज़माने के इमाम को पुकारते हैं। हमने भी जब आपसे मोहलत मांगी थी आपने 3 शब मोहलत दी, आखिरी शब में मैंने इमाम से दरख्वास्त की तो इमाम हमारी मदद को आए, उन्होंने समझाया कि ऐसे जालसाजी तुम्हारे खिलाफ की गई। जब हाकिम ने सुना तो उसने कहा कि हमें अपने इमाम का नाम बताइए, तो उन्होंने बताया कि इनका नाम पैगंबर के नाम पर है। फिर उसने पूछा कि ये आपके कौन से इमाम हैं, कहा कि हमारे 12वें इमाम हैं। फिर एक एक का नाम उसने इमाम से दरियाफ़ किया, जनाब ईसा से दरियाफ़ किया, उन्होंने पैगंबर के बाद अली हैं, फिर हसन हैं, फिर हुसैन हैं, 12 इमामों की तालीम की। हाकिम ने उसी वक्त इस मज़हब को कबूल किया और खुतबे में अइम्मा के नाम जारी किए और उसने कहा कि आज से यही इस ममलिकत का मज़हब रहेगा, दुरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो ये वाकया जनाब शेख ईसा के ज़रिए से इमाम की मदद लोगों तक पहुँची, पूरे बहरीन में ख़ास खुशी मनाई गई कि अल्हम्दुलिल्लाह इमाम असर ने हमारी मदद की और हमें बचा लिया, हमें बचा लिया। तो इस तरह से बहुत से वाक़यात हैं। एक किताब बाज़ार में मौजूद है उर्दू में भी और फारसी अरबी में, तो इस मौजूद पर बहुत किताबें हैं मुलाकात इमाम के अतबार से, उनमें बहुत से वाक़यात हैं जिनको आप मुलाहज़ा फरमाएँ किस किस तरीके से किस किस मौके पर इमाम ने कहाँ कहाँ लोगों की मदद की है। मुख्तलिफ मौके पर इमाम की मदद होती रही है तो इसलिए वो ज़िंदा हैं, मदद कर रहे हैं। जहनों में सवाल आता है कि जनाब कोई शख्स इतना कैसे ज़िंदा रह सकता है, लेकिन मैंने अर्ज़ किया कि सूरह जनाब यूनुस के सिलसिले में कुदरत ने खुद फरमाया कि लौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन लबस फी बत्नी इदा यौमिन युबअसून, अगर वो ख़ास तस्बीह करने वाले न होते जो उन्होंने माही शिकवे माही में तस्बीह की थी ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, अगर इस अंदाज से तस्बीह न करते तो हमेशा क़यामत तक पड़े रहते। तो अगर कोई शख्स मछली के पेट में क़यामत तक पड़ा रह सकता है तो अगर इमाम असर पर्दे गैब में ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो उसमें कितना क्या तजुर्बा, हर साल हज करते हैं। गौर कीजिएगा, अल्लाह ने 4 हस्तियों को और भी ज़िंदा रखा है जिसमें 3 नबी हैं और 1 गैर नबी हैं, ताकि दुनिया पर वाज़े रहे अल्लाह जिसे चाहे जितना चाहे ज़िंदा रखे, ये उसके इख्तियार में है, हयात व मौत कुदरत के इख्तियार में, जिसको उसने चाहा जितना चाहा ज़िंदा रखा। तारीख एतबार से 4 हस्तियों का ज़िंदा रहना साबित है। जनाबी इदरीस 7000 बरस से ज़िंदा हैं, जनाबे खिज़र 4500 बरस से ज़िंदा हैं, जनाबे इलियास 4000 बरस से ज़िंदा हैं, जनाबे ईसा 2000 बरस से ज़िंदा हैं, हर मुसलमान मानता है। तो हम पूछते हैं अगर जनाबे ईसा 2000 बरस से ज़िंदा हैं और ताज्जुब नहीं करते हो, जनाब इलियास 4000 बरस से ज़िंदा हैं ताज्जुब नहीं करते हो, जनाब खिज़र 4500 बरस से ज़िंदा हैं ताज्जुब नहीं करते हो, जनाब इदरीस 7000 बरस से ज़िंदा हैं ताज्जुब नहीं करते हो, तो अगर इमाम ज़माना तकरीबन 1200 बरस से ज़िंदा हैं तो ताज्जुब क्यों करते हो? जबकि जिन हस्तियों को अल्लाह ने ज़िंदा रखा है उनके साथ तकदीर बशर वाबस्ता नहीं है, कहीं नहीं लिखा कि जनाब इदरीस आएंगे तो सियाहत का निज़ाम कायम करेंगे, कहीं नहीं लिखा कि जनाब इलियास आएंगे तो दुनिया वालों की माशियात को दुरुस्त करेंगे, कहीं नहीं लिखा है कि जनाब
खिजर तशरीफ लाएंगे तो बनी नौ इंसान के मामलात को संभालने की कोशिश करेंगे। कहीं नहीं लिखा कि जनाब ईसा तशरीफ लाएंगे तो बंदगान खुदा की के ममलकत की तदबीर करेंगे। अगर ऐसी हस्तियों का अल्लाह ने जिंदा रखा है जिनके साथ तकदीर बशर वाबस्ता नहीं, तो उसे कैसे नहीं जिंदा रखे जिसके साथ तकदीर बशर वाबस्ता, जो दुनिया से जुल्म को मिटाने वाला है, अदल के परचम को बुलंद करने वाला है, तमाम अंबिया के मिशन की तकमील करने वाला है। तो ये बात अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं। सूरह हदीद में इरशाद हुआ, लकद अरसलना रुसुलना बिलबैनात व अनज़लना माहुमुल किताब वल मीज़ान लियकूमन नास बिलक़िस्त। हमने तमाम पैगंबरों को वाज़ेह निशानी और मौजज़ात के साथ भेजा, उनके साथ किताब मीज़ान नाज़िल की, लियकूमन नास बिलक़िस्त, ताकि तमाम बड़ी नौ इंसान अदल पर कायम हो। तो रूए ज़मीन पर कोई एक दौर ऐसा नहीं आया है जिसमें ज़मीन के हर हिस्से में हर इंसान पर अदल कायम हो चुका हो। तो इससे यकीनी तौर पर कुरान के इस वादे की तकमील उसी वक्त होगी जब सरकार कायम आलम मोहम्मद इमाम ज़माना अज्जल्ला ताला फ़र्जहु शरीफ तशरीफ़ लाएंगे और दुनिया से जुल्म का खात्मा करके अदल के परचम को बुलंद कर देंगे। दुरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद आलम। एक बात और ज़हन में रखिएगा, बहुत सी रवायात मौजूद हैं कि जब इमाम ऐसे तशरीफ़ लाएंगे तो बिल्कुल 40 साल के जवान नजर आएंगे। मुद्दत हयात तो ज़ाहिर है कि अब 1200 बरस तो होने वाले हैं, कब तशरीफ़ लाएंगे, लेकिन देखने में बिल्कुल जवान होंगे। अब सवाल पैदा होता है, क्या सैकड़ों बरस बाद भी कोई शख्स जवान ही रह सकता है? तो पहली बात हुई कि यह कुदरत के निज़ाम के अंदर कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इसका शाहिद भी मौजूद है, इसकी मिसाल भी कुरान मजीद में मौजूद है। सूरह कहफ में, सूरह कहफ में असहाब कहफ का तस्करा है, 6, 7, 8 जितने भी थे जमाने के जालिम और मुशरिक हाकिम के जुल्म से बचने के लिए उन्होंने अपना वतन छोड़ा, क्योंकि ज़माने में जो हाकिम था, बादशाह था, वो लोगों को मजबूर करता था बुत परस्ती पर, और ये लोग तौहीद परस्त थे, खुदा वाहिद के अलावा किसी की इबादत करना नहीं चाहते थे। इन्होंने ख़तरा महसूस किया कि हमें भी मजबूर किया जाएगा बुतों को पूजने पर, तो घर छोड़कर रवाना हो गए, 6, 7, 8 जो भी थे रवाना हो गए। चलते गए चलते गए, बादशाह को खबर मिली कि ये कुछ जवान जो हैं वो यहाँ से फ़रार कर रहे हैं, तो उसने अपने कारिंदों को इनके पीछे भेजा। अब ये लोग चलते जा रहे हैं, कारिंदों ने ताकुब किया, चलते चलते इन्होंने देखा कि सामने पहाड़ी है, कुछ लोग हमारा ताकुब कर रहे हैं, तो ये लोग पहाड़ी के अंदर चले, वह एक गार था, उस गार में दाखिल हो गए। गार में इस तरह दाखिल हुए कि जो बादशाह के करिंदे तलाश कर रहे थे उनको पता नहीं चल सका कि वो लोग कहाँ चले, क्योंकि कुदरती तौर पर वो गार का दहाना बंद हो गया। ये लोग गार में चले गए, अल्लाह ने इन पर नींद तारी कर दी, सो जाओ। कुरान मजीद में इरशाद है कि 309 बरस तक वो इसी तरह सोते रहे, सोते रहे, फिर आँख खुली, 309 बरस बाद आँख खुली, आँख खुली तो आपस में कभी आज बहुत सो गए हम लोग, बहुत सो गए, भूख लगी, जाओ कुछ खाने के लिए सामान लेके आओ, ये पैसे ले जाओ, कुछ खाने का सामान ले आओ, लेकिन देखो बड़े एहतियात से जाना, किसी को पता ना चले। तो मैं बेचारों क्या खबर के यहाँ दुनिया तब्दील हो चुकी, तो ये कुछ पैसे लो, खाना जाओ, बाजार खाना लेने जाओ। वाकया तवील है जो आप सूरह कहफ में पढ़ लेंगे, मगर यहाँ से जो बात मैं कहना चाहता हूँ, ये 6-7 जवान जो भी थे, जितनी भी तादाद थी, 6, 7, 8 थे, 309 बरस रहे, जिंदा रहे, सोते रहे,
जब उठे तो जैसे जवान सोए थे वैसे ही जवान उठे, वरना अगर चेहरे के खदोखाल में कोई फर्क होता तो वो ना कहते कि भाई हाँ हम अभी थोड़ी देर सोए थे, तुम बूढ़े कैसे हो गए, तो दूसरा भी कहता कि तुम कैसे बूढ़े हो गए। लेकिन नहीं, क्योंकि जैसे थे वैसे ही रहे, तो अल्लाह ने वादे किया कि अगर अल्लाह चाहे तो किसी भी शख्सियत को सैकड़ों बरस तक जवानी की हालत में बरकरार रखे। फितियतुन, ये सब फितियतुन थे, जवान थे। तो जैसे जवान सोए थे 309 बरस के बाद भी वैसे ही जवान उठे। तो कह साबे कहब 309 बरस के बाद बिल्कुल शादाब जवान रह सकते हैं, जिनके साथ कोई मिशन वाबस्ता नहीं अल्लाह का। तो अगर उसने इमाम असर को इतने अरसे के बाद जवान रखा है तो इसमें ताज्जुब क्या है, जबकि इमाम असर को तो दुनिया से, दुनिया के जालिमों से इंतकाम लेना है, और इंतकाम लेने के लिए ताकत ज़रूरी है, ताकत ज़रूरी है, तो जवानी की ताकत भी उनके होगी। और फिर जब इंशाल्लाह ज़ुहूर फरमाएंगे तो 10,000 का लश्कर आपके साथ चलेगा, मक्के से ज़ुहूर करेंगे, खाने काबा के पास खड़े होंगे, खुतबा देंगे और वहाँ से 10,000 के लश्कर के साथ चलेंगे। यहाँ बड़ी मुनासिबत है सरकार दो आलम के साथ। सरकार दो आलम जब मदीने से फतेह मक्का के लिए तशरीफ ले गए हैं तो आपके साथियों की तादाद 10,000 थी। इमाम असर भी जब मक्के से चलेंगे बैतुल मुक़द्दस की तरफ यहूदियों से जंग करने के लिए और दज्जाल का खात्मा करने के लिए, तो इब्तदाई तौर पर आपके साथियों की तादाद 10,000 होगी। हाँ, रास्ते से लोग मिलते जाएंगे मिलते जाएंगे, यहाँ तक कि जब बैतुल मुक़द्दस पहुँचेंगे बहुत बड़ी तादाद होगी, बहुत बड़ी तादाद होगी। एक किताब है आका कज़विनी की, मिन अल महद इला ज़ुहूर, उसमें लिखा है कि जब इमाम बैतुल मुक़द्दस पहुँचेंगे तो आपके साथ मलाइन, लाखों बल्कि करोड़ तक, मिलियन कहते हैं 10 लाख को, मलाइन कई 10 लाख, यानी करोड़ के हदूद में इमाम तक। ज़ाहिर के जैसे जैसे इमाम का काफिला बढ़ेगा लोग आगे बढ़ते चले जाएंगे, बढ़ते चले जाएंगे, और ज़रूरी भी है क्योंकि एक बहुत बड़े बड़े मार्के को सर करना है, एक बहुत बड़ी जंग होने वाली जिसमें कुफार मुशरिकीन और यहूद की बड़ी तादाद जमा होगी, तो उसके मुकाबले के लिए इमाम के पास भी एक बहुत बड़ा लश्कर होना चाहिए। वहीं पर इंशाअल्लाह बैतुल मुक़द्दस में इमाम यहूदियों की सरकशी का खात्मा करेंगे, दज्जाल का खात्मा करेंगे, जनाब ईसा फलक के चारों से तशरीफ डाएंगे, इमाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे ताकि दुनिया पर वाज़े हो जाए कि वो नबी है जो मामूम है और वह इमाम है जिसके खिताब में एक नबी नमाज पढ़ रहा है, दुरूद पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो इस तरह अब यहां पर यह बात भी मद्देनजर रखिएगा कि इमाम की जो भरपूर जंग है वो कौम यहूद से है। उसके बाद उस वक्त दुनिया में तीन बड़ी ताकतें होंगी, यहूद की ताकत, नसारा की ताकत और मुशरिकीन की ताकत। यहूदी तो जंग में शिकस्त खाकर ख़त्म हो जाएंगे, जो बचेंगे सरेंडर हो जाएंगे। ईसाइयों का एक बहुत बड़ा इज्तिम रूम में होगा जहाँ वहाँ सारे पादरी जमा होंगे और सारे पादरी सोचेंगे कि भाई हमारे ईसा अलैहिस्सलाम ने जिसके पीछे नमाज पढ़ी है हमें उसी को फॉलो करना चाहिए। इसलिए ईसाई दुनिया पुरअमन तौर से इमाम की इमामत को कबूल कर देगी। अब बचेंगे मुशरिकीन, तो मुशरिकीन सोचेंगे भाई दुनिया की जो वो बड़ी ताकतें थीं यहूद और नसारा वो सरेंडर हो चुकी हैं, तो हमारे लिए भी आफियत ये कि हम सरेंडर हो जाए। ये बिल्कुल वैसी ही बात है जैसे जब सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतेह किया, तो फिर मक्के की फतेह के बाद अतराफ में जहाँ जहाँ मुशरिकीन थे उन्होंने इसी माफियत समझी कि हम सरेंडर हो जाएं और
पैगंबर के मुकाबले से बाज आ जाएं। तो जिस तरह पैगंबर के फतेह मक्का के मौके पर बाकी अतराफ के ताकतों ने सरेंडर हो जाने में आफियत महसूस की, उसी तरह इमाम असर जब यहूदियों को शिकस्त दे देंगे, नसारा खुद से सरेंडर हो जाएंगे, तो बाकी दुनिया इसी में आफियत महसूस करेगी कि वो भी सरेंडर हो जाए। एक रवायत और है, वो छठे इमाम हजरत जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से, इमाम ने फरमाया कि हमारी आखिरी हुज्जत के जहूर के वक्त ज़हन इंसानी का इर्तका बहुत आगे बढ़ चुका होगा। ज़हन इंसानी के इर्तका का नतीजा ये होगा कि जो लोग साहिब अक्ल व शऊर होंगे वो खुद सोचेंगे कि बुत तो हमने खुद बनाए, इनके हम क्यों परस्तिश करें, उस अल्लाह की परस्तिश क्यों ना करें जिसे हमें बनाया है, पूरे कायनात को बनाया है। तो गोया दुनिया में जितने मुशरिकीन हैं वह अपनी अक्लो दानिश की बना पर महसूस करने लगेंगे कि हम जो कुछ कर रहे थे, बुतों को पूजा कर रहे थे, ये सब गलत था, हमें बुतों की पूजा नहीं करनी चाहिए। इस तरह दुनिया से बुतपरस्ती का खात्मा अक्लो शऊर की बिना पर होगा। और ये भी बाज़ रवायात में है कि बाज़ जगहों पर जहाँ बुत बाकी रह गए होंगे, आसमान से ऐसी आग आएगी जो उन बुतों का खात्मा कर देगी। तो खुदा अंदालम हम सबको वो वक्त दिखाए जब सरकार कायम आले मोहम्मद इमाम ज़माना तशरीफ़ लाएँ, दुनिया से जुल्म का खात्मा करें, अदल के परतम को बुलंद करें। आखिरी बात जो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, मैं जिसमें थोड़ा तूल हो रहा है उसकी माज़रत, लेकिन आखिरी बात अर्ज़ करना चाहता हूँ, बहुत से लोगों की ज़बान पर ये बात है कि इमाम असर के वक्त 313 अफराद इमाम के ख़ास साथी होंगे। इस बात को लोग दोनों तरीके से बयान करते हैं, कहते हैं आज इस वक्त दुनिया में बहुत मोमिनीन हैं, जब घटते घटते 313 हो जाएंगे तब इमाम तशरीफ़ लाएंगे। एक तौजीह की जाती, दूसरी तौजीह की जाती है कि नहीं, इस वक्त 313 हैं ही नहीं, बहुत कम लोग हैं, जब इनकी तादाद 313 हो जाएगी तो इमाम आएंगे। ये दोनों तौजीहें बातिल हैं, कोई हैसियत नहीं इनकी। इससे कि इस वक्त दुनिया में लाखों अहल ईमान हैं और बहुत मुकद्दस पाको पाकीज़ा अफराद हैं, कुम चले जाएँ, मशहद चले जाएँ, नजफ़ शरीफ़ चले जाएँ, करबला चले जाएँ, इन सारे मकामात पर इंतहाई पाकीज़ा अफराद मौजूद हैं। तो ऐसा थोड़ी है कि 313 इस वक्त नहीं है, 313 हो जाएंगे तब इमाम आएंगे, ऐसा नहीं है। फिर दूसरी तौजीह के जहाँ अभी तो बहुत हैं, घटते घटते 313 रह जाएंगे, ये तौजीह भी से नहीं है। इसी के 313 रह जाएंगे तो दुनिया की बड़ी ताकतों से मुकाबला कैसे करेंगे, वहाँ तो 10-10 मुकाबला होना है। ये मुमकिन नहीं है कि 313 आदमी 10-10 मुकाबले में सारी दुनिया के फैल कर और निज़ाम अदल को कायम कर सकें। जो तीसरी बात मुझे समझ में आती है कि आज इस वक्त दुनिया में 228 ममालिक हैं, हो सकता है कि इमाम के आने तक तादाद और बढ़ जाए, जैसा कि बहुत सी हुकूमतें टूट टूट के, सूडान टूटा उसमें से एक मुल्क निकला, इंडोनेशिया टूटा उसमें से तिमूर निकला, इसी तरह बहुत से ममालिक निकल रहे हैं। बरसगीर पहले एक मुल्क था, अब 6 मुल्क हैं, नेपाल अलग है और भूटान अलग है और पाकिस्तान अलग है और बांग्लादेश अलग है, इंडिया अपनी जगह है, श्रीलंका अपनी जगह है। तो इस तरह से एक बरसगीर में गुज़श्ता 70-75 बरस के अंदर 6 मुल्क निकल आए, इसी तरह हो सकता है दुनिया में और तादाद बढ़ जाए। और 313 का मतलब ये हो कि हर मुल्क में इमाम का एक नुमाइंदा हो। तो ये जो 313 की तादाद है हतमी तादाद है, 313 हैं इमाम के जानशीन, मगर ये वो लोग हैं कि जो दुनिया भर में इमाम के निज़ाम ममलकत को चलाने के लिए मुकर्रर किए जाएंगे। उनमें आगा खोई जैसी ज़ात भी होगी, आगा खुमैनी जैसी ज़ात होगी, मराजे जैसी ज़ात होगी, अल्लामा हिल्ली जैसी ज़ात होगी, शेख तूसी जैसी ज़ात होगी, शेख याकूब कुरानी जैसी ज़ात होगी। ये लोग हैं जो पूरी दुनिया के अंदर निज़ाम अदल को कायम करने के सिलसिले में इमाम के नायब होंगे, जिस तरह मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के ज़माने में कोई गवर्नर उनका मिस्र में है, कोई यमन में है, कोई बसरे में है, कोई किसी और इलाके में। इसी तरह इंशाल्लाह जब हम असर तशरीफ़ लाएंगे तो उनके गवर्नर दुनिया के हर मुल्क में होंगे। ये 313 मेरा समझ ध्यान में यही आता है कि ये 313 इमाम के गवर्नर होंगे जो सारी दुनिया के अंदर निज़ाम ममलकत को चला रहे होंगे। तो ये आज की मजलिस अरबईन की मजलिस है, हम इसका पुरसा
अपने ज़माने के इमाम को देते हैं। ऐ मौला, आपके जद की ताज़ियत हम पेश करते हैं, इस ताज़ियत को कबूल फरमाइए। अज़ीज़ान मोहतरम, ख़ानदान रिसालत के लोग, रस्सियों में जकड़ी हुई बीवियाँ दरबारों में पेश की गई, बाजारों से गुजारी गई, कितने अरसे तक वो कैदखाने में रहीं इसे कोई बयान नहीं कर सकता। एक वक्त आया जब हाकिम की तरफ से चौथे इमाम से कहा गया कि आप चाहें तो यहाँ ठहरें, चाहे मदीना तशरीफ ले जाएं। जनाब ज़ैनब की अजमत और जलालत का अंदाज़ा फरमाइए कि इमाम ज़ैनुल आबदीन ने हाकिम से कहा कि जब तक मैं फूफी से दरियाफ़्त नहीं करूँ मैं कोई जवाब नहीं दे सकता। इमाम में वक्त हैं, मगर शहज़ादी की अजमत ऐसी है कि फरमाते कि मैं फूफी से मशवरा करूँ। गए जनाब ज़ैनब की खिदमत में, अर्ज़ किया कि फूफी जान हमें इजाज़त दी कि हम चाहें यहाँ रहें चाहे मदीना जाए। जनाब ज़ैनब ने फरमाया बेटा हाकिम से कहो अभी हमने भाई का मातम नहीं किया, एक घर खाली करा दे जिसमें ज़ैनब अपने भाई का मातम करेगी। चुनांचे घर खाली करा दिया गया, शहर में ऐलान हो गया कि जनाब ज़ैनब अपने भाई का पुरसा कबूल करेगी। बाहर मर्द थे जो चौथे इमाम को पुरसा दे रहे थे, अंदर औरतें थी जनाब ज़ैनब को पुरसा दे रही थी। एक हफ्ते तक उस घर के अंदर वाह हुसैना वाह हुसैना वाह हुसैना की सदा बुलंद होती रही। ये शहादत के बाद हुसैन की पहली मजलिस है जो शाम में मुनक़िद हुई है, जिसके बानी जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा है, और इसी तरह में यकीन है कि आज़ादारी क़यामत तक जिंदा रहेगी। इससे की बुनियाद सानिया ज़हरा ने रखी है, इसे कोई मिटा नहीं सकता। 7 दिन वाह हुसैना की सदा कातिल के शहर में मुनक़िद हो रही है ताकि दुनिया पर वाज़ेह हो जाए कामयाब वो नहीं है जिसका नाम दाखिल दुश्नाम हो चुका है, कामयाब वो है जिसका मातम कातिल के घर में हो रहा। रवायतों में मिलता है अरबाब मकातिल कहते हैं कि हाकिम की तरफ से इसी दौरान जनाब ज़ैनब के पास कहलवाया गया कि हम आपके तबरुकात वापस करना चाहते। शहजादी ने फरमाया हमें तबरुकात की ज़रूरत नहीं है, हाँ हो सके तो शहदा के सर वापस कर। एक बीबी जिस मजलिस में मौजूद थी वो कहती कि मैंने देखा थोड़ी देर में सर आना शुरू हुए, एक एक सर आ रहा था, कभी अली अकबर का सर आया, जनाब लैला आगे बढ़ी अपने आगोश में ले लिया, कभी कासिम का सर आया, जनाब उम्मे फरवा आगे बढ़ी अपने आगोश में ले लिया, कभी अब्बास दिलावर का सर आया, शहजादी उम्मे कुलसुम आगे बढ़ी अपने आगोश में ले लिया। इसी तरह ख़ानदान के जवानों के सर आते रहे, जिस बीबी का वो फर्जंद था वो आगे बढ़ के अपने आगोश में सर को ले लेती थी, गिरिया कर रही थी, क्या आलम होगा उन बीवियों का जिनके आगोश में उनके बेटों का सर रखा हुआ। वो खातून कहती कि मैंने देखा सदर मजलिस में जनाब ज़ैनब बैठी थी, उनके आगोश में हुसैन इब्न अली का सर था, इसी दौरान मेरी निगाह पड़ी एक गोशे में 2 सर रखे हुए थे जिन पर कोई रोने वाला न था। मैंने आगे बढ़ के जनाब ज़ैनब से दरियाफ्त किया है शहजादी क्या इन बच्चों की मां मर चुकी है कि इन पर कोई रोने वाला नहीं है। शहजादी ज़ैनब ने फरमाया नहीं बीबी, ये बच्चे ज़ैनब के बेटे हैं। उसने पूछा बीबी हर खातून तो अपने लाल का मातम कर रही है, आपके आगोश में आपके फर्जंदों का सर क्यों नहीं है। फरमाया मैंने अपने बेटों को हुसैन पर कुर्बान किया है, मैं पहले हुसैन के मातम करूँगी फिर बच्चों का मातम करूँगी। ये हुसैन की पहली मजलिस से 7 दिन वाह हुसैना की सदा बुलंद होती रही। फिर जब यहाँ से काफिला चला है मदीने की तरफ तो शहजादी के फरमान के मुताबिक इन्हें पहले करबला ले जाया गया, जहाँ हुसैन के पहले ज़ाहिर जनाब अब्दुल्ला जाबिर अपने अब्दुल्ला अंसारी इमाम की ज़ियारत के लिए आए हुए थे। जाबिर कहते हैं कि मैं इमाम की ज़ियारत में लगा हुआ था, मसरूफ़ था, किसी हसना मैंने देखा कुछ हमारियाँ आना शुरू हुई, उनसे कुछ बीबियाँ उतर रही थी। मेरा दिल कहता जब बीबियाँ उतरी होंगी एक बीबी अपने बेटे की लाशें को तलाश कर रही होगी, अली अकबर कहाँ है, कासिम कहाँ है, ओनो मोहम्मद कहाँ है, अब्बास दिलावर कहाँ है, ख़ानदान के दूसरे जवानान कहाँ है। अजब नहीं जनाब ज़ैनब भाई के कब्र के पास गई होंगी, भैया बाजारों से होकर आ रही हूँ, भैया दरबारों में पेश की गई हूँ, भैया उमरा बैठे थे, सुफरा बैठे थे, अमायदीन शहर बैठे थे, अली की बेटी बेमकनो चादर पेश की गई। जनाब जाबिर ने देखा
अमारियों के साथ बीमियां तो उतर रही है, कमजोर सा बीमार उतर रहा है, पहचान नहीं सके ये कौन है, लागर बीमार कौन नजर आ रहा है। आगे बड़े इस्तकबाल किया, जब पता चला कि चौथे इमाम है तो गले से लगाना चाहा, मगर चौथे इमाम ने कहा है जाबिर जरा आहिस्ता आहिस्ता, इसलिए कि तौ का असर गले पर ऐसा है जो जख्मों से खून भर रहा है। अल्लाह अल्लाह क्या आलम होगा मेरा चौथा इमाम जब अपने बाबा की कब्र पर पहुंचा होगा। ए बाबा हमें बाजारों में ले जाया गया, ए बाबा ऐ बाबा सकीना तमाचे खाती रही, ऐ बाबा हमारी फुफियों को हाकिम वक्त दरबार में पेश किया गया, ऐ बाबा हाकिम के सामने आपका सर मुबारक रखा था वो छड़ी से बेअदबी कर रहा था। चौथे इमाम ने बाबा को मुखातब करना शुरू किया, अफलाक से आवाज आ रही थी वाह हुसैना वाह हुसैना वाह हुसैना, हाय मेरा हुसैन हाय मेरा हुसैन। बस यालमु लदीना ज़लमु अय्यामुन क़लबिन यनक़लिबून। खुदावंदा हमारी इस मजलिस अज़ा को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हम सब के गुनाहान सगीरा और कबीरा को माफ़ फरमा, हमारी कोताहियों से दरगुजर फरमा, हुसैनिया से अकबर रिज़वी के इज्तिमाआत और उसके मजालिस और यहाँ जो भी ज़िक्र मस्जिद में करबला होता है इन सब का अजर व सवाब मरहूम की ज़ात को अता फरमा, उनके औलाद को इस खिदमत का बेहतरीन अजर व सवाब अता फरमा, हाज़रीन को फ़र्दन फ़र्दन उनकी दीनी व दुनियावी हाजतों में कामयाबी अता फरमा। मेरे मालिक बीमारों को शफाए कामिल अता फरमा, परेशान हाल हजरात की परेशानियाँ दूर फरमा, जो मकरूज़ हैं उनके कर्ज़ों का अदा फरमा। ऐ मेरे मालिक आज अरबईन का दिन है, अरबईन की ज़्यारत एक ख़ास ज़्यारत है जिसके इम तहरीन ने बड़ी ताक़ीद की है। ऐ मेरे मालिक आइंदा साल हम सब को करबला में अरबईन की ज़्यारत नसीब फरमाना। ऐ मेरे मालिक हमें उस रास्ते पर चला जो मोहम्मद वाले मोहम्मद का पसंदीदा रास्ता है। सिफात मोमिन हमारे अंदर पैदा फरमा, हमें मोमिन की सिफात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की सआदत नसीब फरमा। इमाम को हमसे राज़ी फरमा, इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। इसी के साथ इस बारगाह इलाही में ये बिदुआ है कि वायरस कोरोना वायरस जिसने सारी दुनिया को परेशान कर रखा है, मेरे मालिक हर मोमिन और हर मोमिना को इससे महफूज फरमा, हमारे अहले वतन को महफूज फरमा, आलम इस्लाम को महफूज फरमा, पूरी दुनिया इंसानियत को महफूज फरमा। कोरोना न होता तो आज करबला में अजीब रौनक होती, काजमहन में अजीब रौनक होती, मगर इस कोरोना ने हर जगह के रौनक को पामाल किया है। मेरे मालिक इस कोरोना से इंसानियत को निजात अता फरमा ताकि हमारे मुकद्दस मज़ारात की रौनक फिर से बहाल हो जाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।